मारू क्या सर पे? जब जूता खरीदने के औकात नहीं है तो फिर शादी क्यों किया? मैंने तुम्हें बोला ना, मेरा अभी हालात खराब चल रहा है, जब हो जाएगा तब मैं खरीद कर दूंगा ना। ये लो, मार लिया सर पे, तुमको मरने की जरूरत नहीं है। यार मैं इतना गरीब हूँ कि मैं उसको जूता खरीद के नहीं दे सकता। मैं बोला उसको कि मेरा जब पैसा हो जाएगा तब मैं खरीद कर दूंगा, मैं वो समझ नहीं रहा है। वो मुझे जानती थी कि वो मैं गरीब हूँ, फिर भी उसने शादी किया और अभी नाटक कर रहे हो। यार मैं जब खरीद के नहीं दे सकता हूँ तो बना कर दे सकता हूँ। यार मैं आप लोग को एक बात कहूँ, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, मेरा गरीबी दूर हो सकता है। फाइनली काजल के लिए जूता बनकर तैयार हो गया। चलो उससे दे आती हूँ, बहुत खुश हो जाएगी, फिर कुछ नहीं बोलेगा। ये लो काजल, तुम्हारा जूता ले लो।